यार काफ़ी दिनों से यार मेरी बाइक में यार एक आवाज़ आ रही है कटर कटर की। यार हमें लग रहा है उसके बुश उस सब जा चुके हैं। बट मैंने अभी एक सर्विसिंग करवाई थी तो उसमें यार सर्विसिंग में यार इसके बुश चेंज हुए थे। बट यार एक ऐसा बुश था जो चेंज नहीं हुआ था क्योंकि वो अब लेवल नहीं था, तो मैंने वो चेंज नहीं कराया था। तो मुझको लग रहा है कि अब यार वही आवाज़ कर रहा है काफ़ी ज़्यादा यार, बहुत ही मतलब तगड़ी यार आवाज़ कर रहा है जैसे। तो मतलब गाड़ी की जो आवाज़ है ना काफ़ी तगड़ी हो जाती है यार। ओ भाई मामू अंकल जा रहे हैं, मामू अंकल। तो इनको जाने देते हैं, इनसे आगे नहीं निकलते हैं क्योंकि अपनी गाड़ी निकल ही नहीं पाएगी इनसे आगे, निकलते ही क्या है। तो इसलिए तो हाँ मैं बोला था उसके लिए। तो यार काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रहा है कटर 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 कटर, वहाँ खुपड़िया खा गया पूरा कटर कटर। बट ये ऐसे आवाज़ नहीं करता है कि गाड़ी मतलब स्पीड में चल रही हो तो आवाज़ कर रहा हो, ऐसा कुछ नहीं है। जब ये बहुत ही मतलब स्लो गाड़ी होती है, इसे पैदल चलाओ या फिर 5 की स्पीड या 10 की स्पीड में चलाओ तो है आवाज़ ही कर रहा है। अदरवाइज़ में थोड़ी स्पीड के बाद में आवाज़ इसमें कुछ नहीं है यार, सब आवाज़ ख़त्म हो जाती है। अब पता नहीं क्या है क्या नहीं यार। मैंने दिखवाया था अभी सुबह भैया के पास जाके, तो वो बता रहे थे कि ये जो बुश है तुम्हारा यही इस प्रॉब्लम हो रही है, बुश चेंज हो जाएगा तो ये तुम्हारी प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाएगी। हमने कहा चलो भाई किसी दिन आएंगे चेंज कर देना इसको भी यार, ख़त्म क्या है ही बताया मैम। तो कहे तो लेके आना भी चेंज करते हैं। तो यार ये तो अपना फ़िलहाल चेंज हो ही जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। बट हाँ गाड़ी में कुछ और भी काम वगैरह कराना है तो यहाँ पे अपने तो हो नहीं पाएगा, तो इसके लिए जाना पड़ेगा इसकी मेन मार्केट बजरिया। तो वहीं पे चल के बाकी पूरा काम वाम होगा गाड़ी का, क्योंकि हमें गाड़ी के लिए कुछ एक्सेसरीज़ वगैरह लेनी, लाइट वगैरह लेनी है और इंडिकेटर वगैरह इसके हमें सब चेंज करेंगे यार। ये जो नॉर्मल इंडिकेटर लगा है ये वाले हटा के यहाँ पे लगाएंगे एलईडी इंडिकेटर और साथ में फ्लैशर लगाएंगे, हज़ार्ड लाइट वाला मतलब जो होता है सब पूरा, मतलब उसके साथ में पावरफुल। खर्चा थोड़ा बहुत करना है भी कम से कम, क्योंकि यहाँ पे क्या है ना, यहाँ पे मैंने सब पता किया तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ये सब महंगा पड़ रहा है मुझको यार, इतना अपने बजट से बाहर हो रहा है यहाँ पे। मतलब कि एक अंधी रेट मारते हैं यार ये लोग, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा दुकानें हैं नहीं और बजरिया में क्या है ना मेन इसका होलसेल का काम ही है। वहाँ पे जाके लगा लो या लगवा लो सेम रेट में पड़ता है। वहाँ पे ये कोई सीन नहीं है कि नहीं वैसे इतने का है लगवाओगे तो इतने का, वहाँ पे ये सब कोई सीन नहीं ना। तो इसलिए यार वो ज़्यादा बेस्ट है यार। तो बस यार देखो किसी दिन मौका बनता है तो जाएंगे ज़रूर यार इसको गाड़ी को लेके यार। और उस दिन के लिए उस दिन का वीडियो जल्दी ही आपको मिलेगा। बाकी इसमें वीडियो में डिले हो रहा है काफ़ी ज़्यादा यार, अब क्या बताया यार। जियो इतना ख़राब चलने लगा है नेटवर्क यार, नेट चलता ही नहीं यार मोबाइल का बिल्कुल भी यार। साला क्या बताएं भाई, नाम है सिर्फ 5G अनलिमिटेड, मोबाइल में चलता कुछ नहीं है यार। चलता तो बस वही है अपना जैसे 4G चलता था यार। रोड काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रखी है यार भाई साहब। और गाड़ी में भी आवाज़ कर रहा है, आपको पता नहीं ऐसा सुनाई देगा नहीं कि नहीं देगा, क्योंकि भाई मैं भी यहाँ पे अपना ये बंद रखा हूँ अपना वाइज़र, तो हो सकता है आप लोग को आवाज़ ना सुनाई दे। बट जो भी कोई यार आवाज़ है काफ़ी तेज़ वाली भाई, आवाज़ काफ़ी तेज़ है भाई, फुल पावर यार। कोई नहीं इसको छोड़ते हैं, ख़त्म करते हैं। डबल पुलिया तो जाना था यार आज, पूरा जा नहीं पाएंगे।